दोस्तों, बारिश शुरू हो गई। जैसे ही मौसम बदलता है, कुछ लोगों की कंप्लेन होती है कि उन्हें एलर्जी शुरू हो जाती है। जैसे कि नाक बहना, बार बार छींके मारना, साइनोसाइटिस हो जाना, टॉन्सिलाइटिस हो जाना, गले में जलन, गले में खराश और सर दर्द होना। यही सब ये लोगों की कंप्लेन होती है। ऐसे लोग कहते हैं कि मौसम बदलते हमें एलर्जी हो जाती है। मैं आपको पूछना चाहूँगी कि क्या सिर्फ आपको ही ऐसा होता है कि आपके परिवार में अन्य लोगों को भी होता है? आपके आसपास भी अन्य लोगों को भी ऐसा होता है? जी नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो क्या प्रॉब्लम मौसम बदलने में है या प्रॉब्लम आप में है? हाँ जी दोस्तों, ये सब जो प्रॉब्लम है वो हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम होने की वजह से है। चलिए जानते हैं आयुर्वेद क्या कहता है। नमस्कार दोस्तों, मुकुंदा आयुर्वेद में आप सबका स्वागत है। मैं डॉक्टर रूपा रावल, आयुर्वेदाचार्य, आयुर्वेद न्यूट्रिशनिस्ट एंड कॉस्मेटोलॉजिस्ट। चलिए दोस्तों, एलर्जी के बारे में जानते हैं। जैसे ही एटमॉस्फेयर में कुछ अलग सा बदलाव होता है, पोलन्स होते हैं, ठंडी हवाएं चलती है या तो नमी वाली जगह पे आप रहते हैं, वैसे ही कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। उनकी जो नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन है, जो कि आसपास की चीज़ों के सबसे ज़्यादा संपर्क में आती है सांस लेने की वजह से, उसमें प्रतिक्रिया होके स्वेलिंग हो जाता है। परिणाम स्वरूप जो अपना शरीर है वो एंटीबॉडी का प्रोडक्शन शुरू कर देता है। इसी की वजह से म्यूकस मेम्ब्रेन जो है वो प्रतिक्रिया देती है और अधिक म्यूकस का स्राव शुरू हो जाता है। यही म्यूकस जो है वो आपको नाक को बंद करवाता है, स्वेलिंग हो जाता है और आपको बार बार छींके आती है। कोई कोई लोगों को आँख, नाक, गला, इसमें लालाश आ जाती है, रेड हो जाता है और भी बहुत सारा स्वेलिंग होके आँख से आंसू बहते हैं, इचिंग होता है, किसी किसी को जलन भी हो जाता है। ऐसे में क्या करें? इसके ऐसे कौन सी आप चूक कर रहे हैं, या तो आपके जीवन में ऐसी कौन सी जो गलती है जिसकी वजह से ये सब होता है? आयुर्वेद कहता है कि सबसे पहला कारण है मंद अग्नि। आपकी अग्नि मंद होने की वजह से आप जो भी खाते हैं उसका पचन ठीक से नहीं होता है। परिणाम स्वरूप रस धातु ठीक से नहीं बनती है, यहीं से कफ की वृद्धि होती है। यही टॉक्सिन वाला जो रस धातु है वो आगे जाके आपकी रक्त धातु को भी दूषित करता है और यही दूषित रस, रक्त, कफ, ये सब आपको एलर्जी करवाता है। उसी के साथ साथ अगर तो आप विरुद्ध आहार करते हैं या तो ऐसा आहार जिसे कि असात में बोलते हैं, आपके शरीर को ऐसा आहार जो कि आपके शरीर के लिए ठीक नहीं है वो आप खाते हो, तो ऐसी तकलीफ़ें बार बार बढ़ती है। कुछ जो है वो ऐसा रीज़न है जिसे आपको ज़रूर से अवॉइड करना चाहिए। उसमें से सबसे पहला है कि अगर तो आप देर से उठते हो, आपको एलर्जी है, तो आपको चाहिए कि आप सूर्योदय से पहले उठें, क्योंकि ये कफ काल होता है। इसमें अगर तो आप सोते रहते हो तो आपके शरीर में कफ की वृद्धि होती है। उसी के साथ साथ आपकी अग्नि भी मंद हो जाती है। परिणाम स्वरूप आपका खाने का पचन ठीक से नहीं होता है। जो लोग देर से उठते हैं उन्हें कॉन्स्टिपेशन या तो पार्शियल कॉन्स्टिपेशन होता है, जिसकी वजह से उसकी गट हेल्थ भी इफ़ेक्ट होती है। ऐसा ही दूसरा रीज़न है दोपहर में सोना। हाँ जी दोस्तों, जो लोगों को एलर्जी है वो लोग अगर दिन में सोते हैं तो उनके शरीर में अधिक कफ की वृद्धि होती है। तीसरा कारण है रात को खाने के बाद तुरंत ही ज़्यादा जाके सो जाना। खाने के बाद सोने के टाइम पे आपको 2 घंटे का गैप ज़रूर रखना चाहिए।
और एक कारण है जो है रात को देर तक जगे रहना। ये सारे कारण आपकी स्लीप के रिलेटेड है। जो लोग भी ऐसा लाइफस्टाइल जीते हैं ये लोगों को एलर्जी का प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। दूसरा जो रीज़न है वो आजकल बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है, वो है अत्यंबु पान। अम्बु माने कि पानी, बहुत ज़्यादा पानी पीना, बार बार पानी पीना, ये सब भी आप में एलर्जी करवाता है। जैसे ही बारिश आता है हर जगह पे पानी बढ़ जाता है। जल तत्व जब पृथ्वी तत्व से मिलता है तो कीचड़, गंदगी ये सब बढ़ता ही रहता है। वैसे ही हमारे शरीर में अगर हम बार बार और बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, प्यास नहीं लगने पर भी पानी पीते हैं, तो जल तत्व दूषित हो जाता है और उसकी वृद्धि हो जाती है। वही जल तत्व आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन को इरिटेट करके आपको एलर्जी करवाता है। उसी के साथ साथ ऐसे लोग जो बार बार ठंडा पानी पीता है, रात को उठ के तुरंत ही ठंडा पानी पीते हैं, सुबह उठ के ठंडा पानी पीते हैं, ये लोगों में भी ये चीज़ ज़्यादा दिखने को मिलती है। सुबह उठ के आपको चाहिए कि आप वार्म वाटर का सेवन करें, ना कि ठंडे पानी का। और दिन भर आपको पानी तभी पीना चाहिए जब भी आपको प्यास लगे। आगे हमने पानी के बारे में भी एक वीडियो बनाया है, इसे भी आप ज़रूर देखिए। और एक जो रीज़न है वो है रात को देर से खाना, या तो रात के जो भोजन है, डिनर है, उसके बाद रात को देर तक जागते रहना और यही टाइम के दरमियान बार बार कोई कोई चीज़ों का मंचिंग करना। आपको चाहिए कि रात को सूर्यास्त होने से पहले ही आपको डिनर करना चाहिए। अगर तो आप थोड़े से काम की वजह से लेट हो जाते हो तो खाने और सोने के बीच में 2 घंटे का गैप रख के मंचिंग नहीं करना चाहिए। उसमें भी आइसक्रीम बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। ये सारी चीज़ रात को आपको खाना ठीक से नहीं पचने की वजह से रस दुष्टि करवाती है। तीसरा जो रीज़न है, ऐसे लोगों को बार बार एलर्जी होती है तो ये लोग पानी की भाप लेते हैं। सिर्फ पानी की भाप लेने से ये जो भाप है वो अगर अगेन ठंडी होके ये आपके शरीर में पानी के ड्रॉपलेट को जमा करवाती है। आपके जो लंग्स है उसमें पानी के ड्रॉपलेट जमा हो जाते हैं। दूसरा जो चीज़ है, भाप की गर्मी की वजह से आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन अगेन बार बार इरिटेट होती रहती है। आयुर्वेद कहता है कि आपको चाहिए ऑयली चीज़ों का नस्य लीजिए और धूमपान कीजिए। धूमपान जो है वो अलग अलग औषधियों का धुआं जो है उसको नाक के द्वारा लेने की एक विधि है जो कि एलर्जिक लोगों के लिए सबसे बेस्ट है। आगे हम बताएंगे धूमपान कौन सी चीज़ों से लिया जाता है और कैसे लिया जाता है। तीसरा जो रीज़न है वो है OTC यानी कि ओवर द काउंटर ड्रग लेना। ऐसे लोगों को तुरंत ही आदत होती है कि कोई भी एंटीहिस्टामिनिक ड्रग लेके अपनी एलर्जी को दबा देते हैं। इससे आपको तुरंत तो फ़ायदा होता है, पर क्या आगे आपको पूर्ण आराम मिलता है? जी नहीं। अगेन आपको बार बार एलर्जी होती रहती है और आप बार बार ऐसी दवाइयाँ लेते रहते हैं। ऐसे लोग जो कि एस्पिरिन जैसी दवाइयाँ लंबे समय तक खाते रहते रहे हैं, ऐसे लोगों को भी ये एलर्जी होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। आइए जानते हैं आपको अपना आहार कैसा लेना चाहिए। लाइफस्टाइल के बारे में तो हम बात कर चुके हैं, आगे जाके हम दवाई भी बताएंगे और धूमपान के बारे में भी बात करते हैं। ऐसे लोगों को चाहिए कि अपना खाना जो है वो टाइम से खाए, इजीली डाइजेस्टेबल और सुपाच्य खाना जो कि उनके शरीर के लिए सही है, सात्म्य है, वही खाना चाहिए। खाने के साथ सूप, काढ़ा, पतली दाल ऐसी चीज़ें जरूर ही लेनी चाहिए।
जौ, पुराना गेहूँ और मिलेट्स की रोटी हफ्ते में 2 बार जरूर से खानी चाहिए। एक जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि मीठे फल खाने के बाद तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए। आइसक्रीम रात को नहीं खाना चाहिए या तो बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। अगर कभी खाना पड़ गया या तो बहुत मन हुआ तो आइसक्रीम के बाद गर्म पानी जरूर से पीना चाहिए। जब भी खाना पकाए या तो सूप बनाए तो उसमें त्रिकटु, पंचकोल ऐसी औषधियों को एक चुटकी भर जरूर से मिलाए। उसी के साथ खाने में आंवला, अदरक, काली मिर्च, धनिया, पुदीना, जीरा ऐसी एडिटिव्स को जरूर से डालें। मंचिंग के टाइम पे भुने चने खाना ऐसे लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। पानी बिल्कुल ही सादा नहीं पीने की जगह पे बॉईल करके ठंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए, क्योंकि जब भी हम पानी को बॉईल करके ठंडा करते हैं तो उसकी प्रकृति बदल जाती है। ये पानी अपने आप में ही आपके डाइजेशन को ठीक करता है। ऐसे लोगों को चाहिए कि बहुत ज़्यादा फास्ट फैन के नीचे नहीं रहना चाहिए। ऐसी जगह जहाँ पे बहुत तेज़ हवा चल रही है, ठंडी हवाएं चल रही है, या तो भेज वाली या तो सीलन वाली जगह पे नहीं रहना चाहिए। जैसे मैंने पहले बोला, बाष्प या तो भाप लेने की जगह पे आपको नाक में षडबिंदु तेल, अनु तेल या तो तिल तेल के 2-2 ड्रॉप्स जरूर डालना चाहिए। जब भी आप नाक में नस्य लेते हैं, तेल के ड्रॉप डालते हैं तो आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन को बल मिलता है। उसी के साथ साथ तेल की चिकनाहट की वजह से एलर्जेंट जो है बाहर के, वो बहुत जल्दी से नाक में प्रवेश नहीं मिल पाता है और म्यूकस मेम्ब्रेन के साथ उनका संपर्क जल्दी से नहीं होता है। ऐसे लोगों को चाहिए हमेशा ही अपने साथ लौंग, इलायची, काली मिर्च ऐसी चीज़ों को रखें, ताकि जब भी इसे एकदम से अटैक हुए तो मुंह में ऐसी चीज़ रख के ये लोग एलर्जेंट को नीचे जाने से अपने शरीर को बचाए रख सकते हैं। मास्क का उपयोग जरूर से करना चाहिए। उसी के साथ साथ अपने पर्स में नीलगिरी का तेल, पुदीने का तेल या तो अमृत बिंदु करके एक औषधीय जो जल आता है उसका जरूर से रखना चाहिए। जब भी ऐसे लोगों को ऐसा अटैक आता है तो उन्हें चाहिए कि एक रुमाल या तो टिश्यू पेपर में कुछ बूंदे ऐसे तेल की डाल के इसे बार बार सूंघने से या तो नाक के द्वारा लेने से उसको एलर्जी की इफ़ेक्ट बहुत ही कम होती है। ऐसे लोगों को चाहिए कि हार्श सनलाइट में न जाए। सुबह सुबह हल्की सनलाइट में जाना ऐसे लोगों को बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। उसी के साथ साथ जो लोग बहुत ज़्यादा अंधेरे कमरे में रहते हैं, ऐसे लोगों में भी एलर्जी का अटैक बहुत ही ज़्यादा आता है। व्यायाम करना हल्का, सुबह सुबह वॉकिंग करना और उसी के साथ साथ योगा जैसे कि सूर्य नमस्कार, वीरभद्रासन, सर्वांगासन या तो वज्रासन जैसे आसन करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। डीप ब्रीदिंग करना, अनुलोम विलोम प्राणायाम करना, कपालभाति, भस्त्रिका, ये सभी आपके श्वसन तंत्र को बल देती है। उसी के साथ साथ ओमकार और भ्रामरी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। मंचिंग के लिए ममरा, पोहा या भुने हुए चने ये सब बहुत ही फायदेमंद है। ये जो है वो रूखे होते हैं, म्यूकस को अपनी ओर खींच के आपके म्यूकस मेम्ब्रेन को कम इरिटेशन करवाता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है। ये वृक्ष है, स्थिर है। आपको चाहिए कि सुबह सुबह हल्दी और नीम के पत्ते की गोली बना के उसमें थोड़ा सा शहद मिला के ले, इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। क्योंकि हल्दी और नीम जो है वो विषहर है, वो शोथर है, इन्फ्लामेशन को कम करते हैं और इम्यूनो मॉड्यूलर ड्रग है। शहद जो है
वो योगवाही है और आसपास की नमी को सोखता है, आपके गले को ठीक करता है। आइए जानते हैं कि आयुर्वेद में ऐसी कौन सी औषधि है जिसे आप आसानी से ले सकते हैं, और उसके बाद जानेंगे कि अगर आप ठीक हो गए तो ऐसे कैसे औषधों का सेवन करें कि आप लंबे समय तक ठीक रहे और बार बार आपको एलर्जी के अटैक्स ना आए। अगर आपको एलर्जी का अटैक हो ही गया है तब क्या करें? आपको चाहिए कि आप हल्दी और नमक को 1.5 से 2 ग्लास पानी में उबाल के उसे अच्छे से गार्गल करें। दिन में 2 बार ऐसे गार्गल जरूर करें ताकि आपका इन्फेक्शन जो है वो गले से नीचे उतर के आपके लंग्स तक न जाए। आपको चाहिए कि सुबह सुबह कुछ औषधि का काढ़ा या तो हर्बल टी जरूर से पिए, जैसे कि आपके गार्डन की तुलसी। बाजार में जो पान मिलते हैं वो पान के थोड़े से पत्ते को थोड़ा सा काट के डाले उसमें, उसी में अगर तो आपको गिलोय मिलती है तो उसके पत्ते डाले, इलायची, दालचीनी, सेंधा नमक डाल के 1 ग्लास पानी को उबाले। यही सबको उबलते उबलते जब भी ये 1 कप हो जाए तो उसे छान के हल्का हल्का नीम गरम इसे पिए। ये जो काढ़ा है वो पित्त को बढ़ाता नहीं है, ये अग्नि दीपक है। अगर तो आपको टेस्ट ठीक नहीं लग रहा है तो आप इसमें गुड़ मिला सकते हैं। काढ़े को थोड़ा सा हल्का ठंडा करके आप इसमें हनी भी मिला सकते हैं। गरम गरम काढ़े में कभी भी हनी को नहीं मिलाना चाहिए। अगर तो आपकी पित्त प्रकृति है तो इसमें काली मिर्च या लौंग जैसी गर्म औषधियाँ नहीं डालनी है। और बहुत ज़्यादा पित्त बढ़ता है तो आप इसको उबलते हुए थोड़ी सी 8 या 10 काली वाली मुनक्का इसमें डाल सकते हैं। उसी के साथ साथ आप दिन में 1 बार या तो 2 बार अनार जो होता है उसके जो छिलके या तो येलो वाला उसके बीच में जो पार्ट होता है उसमें थोड़ा सा अदरक मिला के उसे उबाल के इसकी भी चाय बना के पी सकते हैं। नाक में षडबिंदु तेल या तो तिल तेल के ड्रॉप्स डालना, अमृत बिंदु या तो जो नीलगिरी है उसको रुमाल में लगा के बार बार सूंघना। उसी के साथ साथ धूमपान कैसे करेंगे? आपके घर में अगर तो कोई ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर आप धूप कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो जो आपके घर में रोटी बनाने का तवा होता है उसी के ऊपर थोड़ी सी सौंठ, हल्दी, घी और जो राई या तो सरसों है उसके दाने, 1 चुटकी अजवाइन और नीम के पत्ते डाल के जला के आपके पास ले आए। बिल्कुल नाक के पास लेके नहीं सूंघना है, थोड़ा सा दूर रखे, आपके कमरे में भी उसकी भाप दे। इससे आपके कमरे से वायरस दूर हो जाएगा। इसकी भाप हल्की हल्की जो धुआं है वो नाक में जाने से आपके नाक से बैक्टीरिया, वायरस ये सब मर जाएगा और आपको इससे बहुत ही अच्छे से राहत मिलेगी। अगर तो आपको अटैक हुआ है तब भी और नहीं हुआ है तो जब जब मौसम चेंज होता है आप अपने कमरे में ऐसे धुआं कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें तमालपत्र और 1-2 लौंग भी चला सकते हैं, उससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। जब भी आप दूध पीते हो तो उसमें आप सौंठ और हल्दी मिलाया कीजिए। हल्दी वाला दूध पीने से आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। ये एक रसायन भी है, एंटीऑक्सीडेंट भी है। आपको बार बार ऐसे अटैक होते रहते हैं तो आपको चाहिए लंबे समय तक कुछ ऐसे इम्यूनिटी बढ़ाने वाले द्रव्य लीजिए जिसमें कि है खट्टे फल, आंवला, अनार। उसी के साथ साथ आप रात को आधा चम्मच रसायन चूर्ण लंबे समय तक लेने से आपकी इम्यूनिटी बनी रहेगी। च्यवनप्राश एक ऐसा सुंदर द्रव्य है जिसे कि कोई भी छोटे बच्चे से लेके वृद्ध तक
हर कोई खा सकता है। ये आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। स्पेशली ऐसे लोग जिसे कि बार बार एलर्जी होती है, उन्हें चाहिए कि रोज ही 1 चम्मच ब्रेकफास्ट के पहले च्यवनप्राश का सेवन जरूर से करें। 3 या 6 महीने तक अगर आप च्यवनप्राश को लगातार लेते रहते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और परिणाम स्वरूप आपको एलर्जी अटैक आने से आप बच सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने एलर्जी के बारे में बहुत सारी बात की। अगर तो आपके आसपास भी किसी को होती है, आपके घर में भी होती है, तो ये सब रूल्स का जरूर फॉलो कीजिए। अगर तो आपको मेरी बात अच्छी लगी तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और उसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मेरी बातों को बड़े ही ध्यान से सुनने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। शुभम भवतु।